अभी हम राफ्टिंग में जाएंगे। मैं भी जाऊंगा। तू जाएगा? हाँ। कहाँ जाएगा भाई? राफ्टिंग हम भी जाने वाले हैं। मजा आ गया। आज कुछ तूफानी करते हैं। हम लोग अभी जाएंगे। में शामिल हूँ मैं। तू शामिल है? बाद में रहेगा तो बाद में वो हूँ। हम लोग जा रहे हैं अभी एडवेंचर के लिए, रैफ्टिंग। सारे दोस्त मिलके अब खूब मचाएंगे। आज कुछ तूफानी करते हैं। ये तो कैसे हो आप लोग? हम जाएंगे कहीं तो अभी हम लोग रेडी है गाइस जाने के लिए। हेलो हेलो। वो भी रेडी है। हाय हाय। हमारा गाइड है। क्या नाम है आपका? मोहम्मद फिरोज। कहाँ का रहने वाले हो? यही का? रियल फ्रॉम दिल्ली। बचपन से इधर में भी अपना ही घर। अरे वाह, मजा आएगा तब ना आज। ये रिवर का नाम है टिस्टा रिवर और रिवर का स्टार्टिंग है कुसुम्बा लेक, चाइना बॉर्डर से आता है। आइसमेड आया हुआ पानी है। ये रिवर का एंड है ब्रह्मपुत्र। और फर्स्ट ऑफ ऑल एक बोट में 2 गाइड जा रहे हैं। मेरा नाम है मोहम्मद फिरोज, मैं हूँ आपका गाइड। एंड मेरे साथ है असिस्टेंट, वो है, उसका नाम है रियाज। ठीक है। और दूसरी बात, हम लोग जो स्टार्ट कर रहे हैं ये जगह का नाम है आपका 7 मील। जहाँ पे फिनिशिंग होगा वो जगह का नाम है लावर बोटे।